तो हेलो दोस्तों, सबसे पहले तो आप ये चेक करो। और यही नहीं, अभी और भी हैं, ये देखो। तो भाई इन सबको कहते हैं साउंड इफेक्ट्स। और अगर आपको भी अपने वीडियो में अगर साउंड इफेक्ट्स को लगाना है तो बस मेरी वीडियो को लास्ट तक देखना। मैं आपको पूरी तरीके से बता दूंगा स्टेप बाय स्टेप कैसे आपको क्या करना है। बता भाई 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 मेरा भाई भाई कुछ लोग इसे लगा तो लेते हैं पर उनका जब वीडियो डालते हैं वो तब उनका कॉपीराइट आ जाता है। तो भाई आज मैं आपको बिल्कुल नो कॉपीराइट वाला ट्रिक बताने वाला हूँ। बिल्कुल जेन्युइन ट्रिक होगा वो। बस आपको क्या करना है कि वीडियो लास्ट तक देखना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, चलते हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर। चलो। तो वही फाइनली हम आ चुके हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर। तो इसे देखते हैं क्या होता है। तो हमको डायरेक्टली यहाँ से गूगल को ओपन कर लेना है। और गूगल ओपन करने के बाद हमको यहाँ पर सर्च बार में लिखना है इंस्टेंट साउंड इफेक्ट। लिखकर हमें सिर्फ सर्च कर देना है। और देखो भाई यहाँ पर आपके सामने पहली ही वेबसाइट जो है ओपन हो जाएगी। और इसको ओपन करके जब ये लोड थोड़ा लेगी ना, तो देखो भाई आपके सामने बहुत सारे साउंड इफेक्ट आ जाते हैं। तो इसमें से आप बहुत सारे चूज कर सकते हैं। देखिए मैं आपको चला के भी दिखा दूंगा। देखा, देखो। तो इसमें आप बहुत सारे साउंड इफेक्ट को यूज भी कर सकते हैं अपनी वीडियोस में लगाने के लिए। और आपको तो पता है साउंड इफेक्ट से वीडियो यहाँ से यहाँ तक पहुंच जाती है। और अगर आपको भी ये लगाना सीखना है ना तो मैं आपको अभी बताता हूँ। और भाई उससे पहले ये सीख लो कि इसे डाउनलोड कैसे करना है। देखो ये फा वाला ऑप्शन आ रहा है ना, ये जो टेक्स्ट लिखा हुआ आ रहा है इस पे क्लिक करके। और यहाँ पे नीचे देखिए, नीचे डाउनलोड MP3 का ऑप्शन आ रहा है। इसको डायरेक्टली हमको ऐसे करके डाउनलोड कर लेना है। तो देखो भाई ये हमारा डाउनलोड हो चुका है। और ये हमारा आ चुका है फाइल फाइल में। तो मैं आपको फाइल में जाकर दिखा देता हूँ एक बार। तो देखो भाई ये पहले ही ऑप्शन पर आ चुका है हमारा फाइल में। तो आपको समझ आया कैसे डाउनलोड करना है। हाँ तो भाई साउंड इफेक्ट को मैं आपको लगाना भी सिखा देता हूँ कि आपको अपनी वीडियो पे कैसे लगाना है इसको। चलो तो पहले अपना कैपकट ओपन कर लेते हैं हम। तो फाइनली हमने कैपकट अपना ओपन कर लिया है। चलो देखते हैं यहाँ पर। तो मैं अपनी किसी भी रॉ क्लिप में आपको लगा कर दिखा देता हूँ। जैसे कि देखो, तो देखो इस क्लिप पर मैं आपको लगा कर दिखाता हूँ कि कैसे आपको साउंड इफेक्ट को अपने लगाना है कैपकट में। तो पहले तो आपको ऑडियो में जाकर साउंड पर क्लिक कर देना है। साउंड पर क्लिक करने के बाद देखो भाई ये फाइल है साइड में ऑप्शन। फाइल में जाकर डिवाइस वाले ऑप्शन में आपको चले जाना है। और डिवाइस वाले ऑप्शन में जाकर भाई देखो ये फा का ऑप्शन आ गया है ना, देखना एक बार सुनना। देखा। अब इस प्लस पर क्लिक कर कर हमको डायरेक्ट यहाँ से आपको लगा लेना है। जहां पर भी आपको जरूरत हो वहां पर क्लिक करके आपको इसको लगा लेना है। देखा कितना बड़ा रोल होता है इसका। और अगर आप ठीक से एडिटिंग करो ना भाई, अब तो अपने वीडियो को बहुत प्रोफेशनल लेवल तक बना देते हो भाई तुम, अगर आप ठीक से एडिटिंग करते हो तब। हाँ तो भाई ये वेबसाइट बिल्कुल फ्री है और नो कॉपीराइट है भाई। आज तक मुझे तो कभी कॉपीराइट आया नहीं। और मैं अपने वीडियोस भी इसी वेबसाइट से साउंड इफेक्ट लेकर एडिट करता हूँ। और आपको जब भी कोई परेशानी आए ना भाई तो कमेंट करके बता देना। मैं आपकी परेशानियों को बिल्कुल हल करने की कोशिश करूंगा। तो भाई आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो ना तो भाई वीडियो को लाइक करके तभी जाना। आप मिलते हैं किसी न्यू वीडियो में, जब तक के लिए बाय।